ओह वाओ! कितना शानदार ओहो! ये देखो दोस्तों कितनी शानदार जेसीबी छोटी वाली दोस्तों। ये पूरी मिट्टी को दोस्तों इसको क्या हमारे क्या कॉन्टेक्ट में लाया कि ये जितने भी मिट्टी है उसको क्या सारी को इकट्ठा करना है। तो ये देखो दोस्तों ये काम में लग चुकी है जेसीबी और इकट्ठा करना चालू कर दिया है दोस्तों इसने। ये देखो दोस्तों आप देख सकते हो इसने सारी मिट्टी इकट्ठा चालू करना चालू कर दिया है दोस्तों। ऐसी ही दो जेसीबी है दोस्तों। एक जेसीबी गर्म हो जाती है तो क्या हम दूसरी जेसीबी को उठा लेते हैं। ये देखो दोस्तों अब वो गर्म हो गई तो हमने क्या ये जेसीबी उठा ली। अब इस जेसीबी से दोस्तों हम सारी मिट्टी इकट्ठा कर देंगे दोस्तों। ये देखो दोस्तों हमने बिल्कुल एक एक बारीक तरीके से बिल्कुल सारी मिट्टी इकट्ठा करना चालू कर दिया है दोस्तों। आप देख सकते हैं ये देखो दोस्तों हमने सारी मिट्टी इकट्ठा करना चालू कर दिया है बिल्कुल एक नंबर बढ़िया तरीके से दोस्तों। दोस्तों ये मिट्टी फिर क्या जेसीबी से भरकर ट्रैक्टर से दूसरी जगह पहुंचा दी जाएगी दोस्तों। ये देखो दोस्तों ये सारी मिट्टी इकट्ठा होना चालू हो गई दोस्तों। यहाँ पे जहाँ पे भी ये पहाड़ है मिट्टी का उसको ये क्या फोड़ देगी और इसको इकट्ठा कर देगी दोस्तों। ये देखो दोस्तों आप देख रहे होंगे बहुत ही भयंकर तरीके से सारा इकट्ठा करना चालू हो गया है दोस्तों। एक नंबर सारा इकट्ठा हो जाएगा दोस्तों। अब ये देखो दोस्तों बिल्कुल सारा इकट्ठा होना चालू हो गया। आप वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसी लगी दोस्तों। ये देखो दोस्तों सारा होना चालू हो गया है दोस्तों बिल्कुल।